अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। कोई भी परिंदा रखने से पहले उसके बारे में मालूमात लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पूरी वीडियो में आपको खुमरे बर्ड की मुकम्मल मालूमात बताई गई है, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से भरपूर फ़ायदा होगा। ये एक ऐसा परिंदा है जो कि ना तो ज़्यादा गंद मचाता है और ना ही इतना शोर मचाता है। मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुना देता हूँ। अब बात कर लेते हैं जी खुमरे बर्ड को पानी किस तरह का डालना है। गर्मियों में आपने इसको नॉर्मल और सर्दियों में आपने इसको नीम गर्म पानी डालना है। और अगर आप इस पानी में कोई दवाई भी डालना चाहते हैं तो वो भी डाल दें। दवाई का ये फ़ायदा होता है कि सर्दियों में हमारे परिंदे बीमार नहीं होते और हम हर बीमारी से बचे रहते हैं। तो इसलिए आपने इस पानी के अंदर इस दवाई के 3 कतरे डाल देने हैं और इनके पिंजरे में रख देना है और 2 घंटे बाद ये पानी तब्दील करके आपने सादा पानी रख देना है। अब बात कर लेते हैं जी खुमरे बर्ड की खुराक की। खुराक के अंदर आपने इनको मोटी कंघी डालनी है, जिसको हम चीना भी कहते हैं। ये बहुत शौक़ से खाते हैं ये वाली खुराक, और आपने इतनी डालनी है, इतनी ज़्यादा भी नहीं डालनी कि ज़ाया करें। वैसे तो ये परिंदा बहुत अच्छा है, खुराक ज़ाया नहीं करता और ना नीचे गिराता है। वैसे तो आप इनको मिक्स दाना भी डाल सकते हैं, जो हम ऑस्ट्रेलियंस लव बर्ड वगैरह को डालते हैं, वो भी ये खा लेते हैं। और लेकिन ये वाली ज़्यादा सही रहेगी। आप कोशिश करें सिर्फ चीना ही डालें। आपने इतना दाना भर के इनके पिंजरे में रख देना है, जब भी इनको भूख लगेगी ये दाना खाते रहेंगे। अब बात कर लेते हैं जी खुमरे बर्ड की नेस्टिंग की। नेस्टिंग के लिए आपने इनको ये वाले मटेरियल डालने हैं। आपको इजीली बर्ड मार्केट से मिल जाएगा। अगर आपको ये नहीं मिल रहा तो इसके अलावा आप नारियल के छिलके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नारियल के छिलके थोड़े से सख्त होते हैं, तो इसलिए आप इनको हथौड़ों से नरम करके इनके पिंजरे में रख दें। अंदर खुद लेके जाएंगे अपनी टोकरी के। नारियल के छिलके भी आपको इजीली नारियल वाले से फ्री में मिल जाएंगे। उससे आपने बस जाके कहना है नारियल के छिलके दे दें और वो आपको फ्री में दे देगा। अब हम बात कर लेते हैं जी खुमरा बर्ड के ब्रीडिंग सीज़न की। वैसे तो परिंदा गर्मियों में ज़्यादा अच्छी ब्रीड करता है, लेकिन ये सारा साल बहुत अच्छी ब्रीड करता है। अभी सर्दियां हो रही हैं और इसने मेरे पास ब्रीड की है, और मैं भी आपको इसके अंडे भी दिखाता हूँ। माशाल्लाह से इसने 2 अंडे दिए हैं और बड़े प्यारे इसके कबूतर के साइज़ के अंडे होते हैं। चेक करें आप, इसने 2 अंडे दिए हैं माशाल्लाह से, और ये अपने अंडों को देखने नहीं दे रही और उनकी बहुत अच्छी हिफाजत भी कर रही है। खुमरे बर्ड में नर और मादा की पहचान करना बजीज़ और दूसरे परिंदों के निस्बत थोड़ा सा मुश्किल है। मेल का सर फीमेल के सर से थोड़ा सा बड़ा और साइज़ भी उसका थोड़ा बड़ा होगा। फीमेल का सर मेल के सर से थोड़ा सा छोटा होगा। और आप इनके जोड़ भी चेक कर सकते हैं। मेल के जोड़ बिल्कुल जुड़े होंगे, उनके बीच में गैप नहीं होगा, और फीमेल के जो जोड़ होंगे उनके बीच में गैप होगा। इस तरह हम इनमें मेल और फीमेल की पहचान कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं जी खुमरे बर्ड के पिंजरे के साइज़ की। एक पेयर के लिए 1.5 बाई 1.5, 2 के लिए 2 बाई 2, 3 के लिए 2.5 बाई 2.5। मतलब कि जितने भी आपने पेयर बनाने हैं तो पिंजरा भी आधा आधा फुट सोच के लें। आपने खुमरे को सर्दी में इस तरह का कपड़ा ज़रूर देना है। इससे क्या होगा, इनको इनके पिंजरे के अंदर बिल्कुल भी हवा नहीं जाएगी, ना इनको सर्दी लगेगी, और हर किस्म की बीमारी से अगर अल्लाह ने चाहे ये बचे रहेंगे। और अगर आप पिंजरे में हीट बल्ब भी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। रात के वक्त आपने इसको इस तरह से ढक देना है कपड़े को। पिंजरे के अंदर आपने स्टिक लाजमी लगानी है ताकि उस पर बैठ सकें। किसी भी किस्म के दरख्त की आप स्टिक ले सकते हैं। स्टिक यानी लकड़ी। मैंने तो अमरूद के दरख्त की लगाई है। आप कीकर, अमरूद, किसी भी किस्म के दरख्त की आप स्टिक लेके इनके पिंजरे में लगा सकते हैं। इंशाल्लाह जब इनके बच्चे निकल आएंगे तो इस पिंजरे में मैं इनको शिफ्ट कर दूँगा। अब बात कर लेते हैं इनके कलर्स की। इनमें मुख्तलिफ़ किस्म के रंग आते हैं। सबसे पहला है फाख्ता की किस्म का कलर, उसके अलावा इसमें पाइट किस्म का आता है, उसके अलावा रेड आई, अल्बाइनो। इनमें काफ़ी किस्म के कलर आते हैं। मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ये वाले खुमरे ज़रूर रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।